हेलो फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं ये सैमसंग का एक फ़ोन है और इसका जो फिंगरप्रिंट का कनेक्टर होता है वो टूट चुका था, तो मैं आज इसको बनाने वाला हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है इसको अभी मैं ड्राई सोल्ड कर रहा हूँ और ये देखिए ये ड्राई सोल्ड हो गया। उसके बाद मैं इसे अभी साफ़ कर रहा हूँ और साफ़ करने के बाद फ्रेंड्स मैं इसको अभी पेस्ट करने वाला हूँ। तो इसमें फ्लैग पेस्ट डाल के ये देखिए अभी मैं नया कनेक्टर लगा रहा हूँ और ये नया कनेक्टर को फ्रेंड्स ये देखिए पूरा प्रॉपर बैठा दिया है। और फ्रेंड्स इसको बैठाने के बाद ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, कैसा वर्क कर रहा है, ये चेक करेंगे हम लोग फ्रेंड्स। तो उसके बाद इसको साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद अभी लगाएंगे इसका कैमरा वगैरह सारा चीज़ और उसके बाद इसको ऑन करके देखेंगे, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा काम एकदम परफेक्ट रहता है, एक बार में ही काम करेगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए ये जो है काम करने लग गया है। आप लोगों को मैं बढ़िया से दिखाता हूँ, ये देखिए। तो किसी को भी अगर किसी भी तरह का फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग मेरे पास आ सकते हैं और मुझसे काम करा सकते हैं। तो मैं आप लोगों को फिर से चेक करा देता हूँ एक बार कि ये जो है पूरा प्रॉपर वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो ये देखिए ये जो है वर्क करने लगा है फ्रेंड्स।